गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू योर कंप्यूटर क्लास। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर एंड विच हैज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, फॉर्म्स एंड फ्रेम्स इन HTML। एज यू हैड ऑलरेडी लर्न अबाउट HTML इन द प्रीवियस क्लासेस, देर आर सम टैग्स विच यू यूज टू डिज़ाइन अ वेब पेज। So today also, in this chapter also, we will be discussing some new tags through which we can create forms and frames in HTML. So coming to your textbook, here forms and frames in HTML. So see, three things we will learn in this are HTML, creating forms, and adding frames. These three things we are going to learn in this though. And this. Okay. So HTML, hypertext markup language. Sorry. Creating forms and adding frames. How will you add frames to your form? So as it has given in the box, hello friends, in your previous classes you have learned about creating, formatting and linking a web page using HTML language. In this chapter you will move ahead and learn some more about HTML, like adding forms and frames to web pages. Okay, so the first topic itself describing about HTML, hypertext markup language. Hypertext markup language is a language in which you can make web pages on the internet and view them using a web browser. Okay, it is a language in which we can make web pages on the internet with hypertext markup language and view them using a web browser, any browser. It can be either Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge. Okay, these are the three common browsers which you can find in your PCs and laptop. HTML documents are made up of text content, special codes known as tags that tell web browser how to display the content. So this is the most important thing, that it is made up of text content and special codes, that what I earlier told you, tags, and tell web browsers how to display the content, how the content is displayed in a browser. So the next topic is creating forms. Let's see. You can use forms to collect information, as you get the school form from the people who visit your website. So you can use forms to collect information from the people who visit your website. So form is used to collect information only regarding the person, regarding any product. You are taking admission in school, you get a form, you fill the information which has been asked in that form. So a form has input fields to remind user to enter information and limits choices to valid option to avoid incorrect data entry. Okay, like the form you are getting, it has written name, father's name, mother's name, address, date of birth, these all things are given. So forms provide an easy way to collect required information from web page visitors. Underline this
in your books, forms provide an easy way to collect required information from web page visitors. Okay, so forms just is a platform, easy way through which you can collect information from web page visitors who are visiting your web page. So there in some web pages you are visiting, there first comes a form as a guest, or some you just fill your name and mobile number and address or email ID, then you can see the things. Why they are doing so? They are collecting your information that who are visiting our site, at least they must have the information about them, so in future if they want to provide any offer, they can directly provide that offer to them. Okay, next, web page forms have three important parts: form tag, form input elements, submit button. Three things remember: form tag, form input elements, and a submit button. Three things are very much important. While designing and building a form, you write HTML to define the different objects that allow user to type or select information. So when we are going to design or build a form, we write HTML for defining the different objects which allow user to type or select information. So these objects include what? These objects include text field, radio buttons, check boxes, and more. So, text field, you will create text field, this will include, radio button will be included, check box will be included. See the difference between radio button and check box. In radio button, you can choose only one option, but in checkbox you can choose many options. For example, right now you all are giving exams of Microsoft Teams on forms. So in form, what happened? You get only one choice to select because there are radio buttons, a circle one. But if there is a checkbox where you can select multiple choices, okay, and more. All forms should include a submit button. This is very important, a submit button for sending the data to a web server for processing. वेब सर्वर को भेजना ज़रूरी है प्रोसेसिंग करने के लिए, ताकि वो प्रोसेसिंग कर सके. इसलिए ज़रूरी है कि सबमिट बटन वहाँ हो. ओके, इनपुट कंट्रोल की बात करते हैं अब हम. सो अभी तक whatever things we had discussed, I hope it is clear to you all. जो भी टेक्स कंटेंट और स्पेशल कोड्स होते हैं उनको हम टैग्स कहते हैं, जिनकी मदद से हमें वेब पेज क्रिएट करने में हेल्प होती है. और अगर हमें फॉर्म क्रिएट करना है तो उसमें तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, वो आपका फॉर्म टैग है, फॉर्म इनपुट एलिमेंट्स हैं, और सबमिट बटन है. नाउ, input control is a type of input mechanism on a form.
इनपुट कंट्रोल एक तरह का मैकेनिज्म है फॉर्म पर, एंड अ फॉर्म में कंटेन सेवरल डिफरेंट इनपुट कंट्रोल्स क्लासिफाइड एज डेटा और टेक्स्ट इनपुट कंट्रोल। अगर देखा जाए तो फॉर्म जो है आपका, उसमें कई सारे सेवरल डिफरेंट अलग अलग इनपुट कंट्रोल्स हैं जिनको क्लासिफाइड किया गया है एज डेटा और टेक्स्ट इनपुट कंट्रोल्स। डेटा और टेक्स्ट दोनों ही कहा गया इनपुट कंट्रोल्स, या तो डेटा या तो टेक्स्ट। अ डेटा इनपुट कंट्रोल कैन बी रेडियो बटन, चेकबॉक्स, सबमिट बटन, रीसेट बटन। ओके, आई एम शोइंग लाइक दिस ओनली। अ डेटा कंट्रोल कैन बी बाय इट इज टेकिंग लाइक दिस। या इनपुट कंट्रोल इज अ टाइप ऑफ इनपुट मैकेनिज्म ऑन अ फॉर्म, दिस वी हैव टोल्ड। एंड नाउ हियर डेटा इनपुट कंट्रोल कैन बी अ रेडियो बटन, अ चेक बॉक्स, अ सबमिट बटन, अ रीसेट बटन, सेलेक्शन मेन्यू। ओके, यानी कि डेटा इनपुट कंट्रोल के अंदर अगर आप देखोगे तो क्या चीजें मिलेंगी आपको, क्या हो सकता है डेटा इनपुट कंट्रोल। तो जब हम डेटा को इनपुट कंट्रोल यानी कि इनपुट कर रहे हैं और उसको कंट्रोलिंग करना है, तो उसके लिए एक रेडियो बटन हो सकता है वहां पे, या तो हम चेकबॉक्स का यूज करें, या फिर वहां पे सबमिट बटन भी होना चाहिए, एक रीसेट बटन होना चाहिए कि मान लीजिए अगर कुछ गलती है या कुछ उसको रीसेट करना है, सेलेक्शन मेन्यू होना चाहिए कि हो सकता है कई सारे कुछ ऑप्शन है जिसको हम सेलेक्ट कर सके। आज हमें मिलता है तो एपीएस अगर आजमगढ़ देखना है तो सेलेक्ट करेंगे ना, वाराणसी है, आजमगढ़ है, लखनऊ है, इलाहाबाद है, तो ऑप्शन है वहां, सिलेक्शन ऑप्शन दिया हुआ है, आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये चीजें हैं डेटा इनपुट कंट्रोल में। टेक्स्ट इनपुट कंट्रोल में क्या है, अलाउज द यूजर टू एंटर द टेक्स्ट थ्रू द फॉलोइंग। फर्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स की मदद से हम टेक्स्ट एंटर कर सकते हैं इस स्मॉल अमाउंट का। अगर छोटे टेक्स्ट हमको लिखने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, 30 वर्ड्स है, 20 वर्ड्स है, 10 वर्ड्स है, तो हम टेक्स्ट बॉक्स इसका इस्तेमाल करते हैं, 100 वर्ड्स। टेक्स्ट एरिया, दैट इज टेक्स्टा एरिया बॉक्स, लार्ज अमाउंट ऑफ टेक्स्ट। टेक्स्टा एरिया, लार्ज अमाउंट ऑफ टेक्स्ट लाइक 500, 1000 लिखना है तो उनमें से। अ पासवर्ड टेक्स्ट बॉक्स फॉर एंटरिंग अ पासवर्ड, पासवर्ड टेक्स्ट बॉक्स बनाएंगे पासवर्ड एंटर करने के लिए। टेक्स्टा एरिया, तो यू कैन जस्ट रीड इट टेक्स्ट एरिया। टेक्स्ट एरिया फॉर लार्जर अमाउंट, टेक्स्ट बॉक्स फॉर स्मॉल अमाउंट। सो दिस इज अबाउट डेटा इनपुट कंट्रोल एंड टेक्स्ट इनपुट कंट्रोल, टू थिंग्स। नेक्स्ट इज योर टेक्स्ट कंट्रोल। टेक्स्ट कंट्रोल क्रिएट्स अ टेक्स्ट बॉक्स दैट इज यूज्ड फॉर अ सिंगल लाइन ऑफ इनपुट, एंड दिस हैज टू एट्रीब्यूट्स। First of all, text control creates a text box that is used for single line of input. Only a single line input you can just put it, and it has two attributes. First one is your size, which determines the number of characters are displayed on the form, and maximum length specifies the length of input field.
Okay. Means the two attribute can be used: size, number of characters that are displayed on the form, and maximum length of the input field. These two attributes will be provided to you in text control and as a single line input. Now here next comes a password control. A password control also creates a text box used for a single line of input. So as you had seen that as you seen that in data input control, you have seen that radio button, checkbox, submit button, reset button, selection menu is there, and text control creates the text box that used a single line input. So here password control also create a text box which uses a single line of input, except that see here word, except that the characters entered into the field can appear as asterisk or bullets. This is the difference. In text control, single line of input, size and maximum, you can put characters. But here if you are putting the character that show asterisk or bullets. A password text box holds the password entered by a visitor. When you enter a password, what you see? You doesn't see your password. You see the bullet sign or asterisk sign when you enter your password. In some Gmail ID or any other website, Facebook, you doesn't see your password written over there. वहाँ पर आपका password नहीं लिखा होता है, वहाँ पर आप type करते हो bullet sign आता है, लेकिन वो भी single line input होता है. क्या आप वहाँ पर enter मारते हो तो cursor नीचे चला जाता है, फिर से आप लिख पाते हो? नहीं लिख पाते हो. ऐसा तो होता नहीं है कि आपने लिखा कि मेरा password है APS 1 2 3 4 5 6 7 8 9, एंटर मारा फिर दूसरे लाइन में फिर 1 2 3 4 APS 1 2 3 4, ऐसा तो नहीं होगा. वो एक ही लाइन का इनपुट होता है, एक ही लाइन, वन लाइन इनकॉल. सिंगल लाइन इनपुट का मतलब हुआ कि एक ही सिंगल लाइन में, और जितने कैरेक्टर्स की लिमिट बनाई जाएगी उतने कैरेक्टर्स ही वो इनपुट लेगा. अगर पासवर्ड में 4 कैरेक्टर्स की लिमिट सेट की गई है तो 4 कैरेक्टर्स लेंगे. अगर इट हैज़ रिटन की 8 to 12 कैरेक्टर्स तो 8 to 12 कैरेक्टर्स लिखा रहेगा, तो उसमें डेटा उतना ही लेगा. अगर वहाँ पर ये कि स्पेशल कैरेक्टर्स लेंगे, ब्लैंक स्पेसेस भी ले सकते हैं, तो वो भी उसमें इनपुट करा सकते हैं. दैट डिपेंड्स ऑन योर क्राइटेरिया विच इट हैज़ बीन क्रिएटेड वाइल क्रिएटिंग दैट बॉक्स. ओके, so I hope this is clear to you all. Now next, again which I had told you earlier, the difference between the checkbox and a radio control. So here the radio controls, see, these all definitions are very much important for your examination concern, so please read it carefully. Radio control limits web page visitor to use only one choice from a list of choices, as I have given you the example of Microsoft form examination paper. That radio control limits the web page visitor to use only one choice from a list of choices. So each choice is preceded by a radio button or an option button which typically appears as an open circle like this. This has become a square box. Okay, actually circle aise rahega wo. Okay, like this. And as compared to the checkbox, web page visitor to select more than one choice.
more choice from the list of choice, and each box or each choice in the checkbox list can be either on or off. By default all checkbox are deselected. अगर पहले से देखा जाए तो सभी checkbox deselected होते हैं, select नहीं होते हैं, लेकिन बाद में क्या है कि हम उन्हें ऑन ऑफ कर सकते हैं, यानी कि चेक बॉक्स पे टिक कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, दोनों ही स्थिति है. बोथ द कंडीशंस आर सेटिस्फाइड. यू कैन क्लिक ऑन इट ऑल्सो और यू कैन नॉट क्लिक ऑल्सो. बट इन रेडियो कंट्रोल व्हाट हैपेंड, यू हैव टू चूज ओनली अ सिंगल ऑप्शन, दैट इज मैंडेटरी. You cannot choose two options. Okay? Next, select control. A select control creates a selection menu from which the visitor selects one or more choices. A selection menu from which visitor selects one or more choices. And this prevents the visitor from having to type into a text or text area field. Okay, so select control gives you a selection menu. So visitor can select one or more choices. And this also prevents the visitor from having to type information into a text or text area field. Means he, there are two boxes in which he can write small message. And then another box in which you write more than, means larger messages. Like in YouTube, title, you have to give title, and then next box comes about description. You have to like describe about your video. So there you have to write more things. So you take a larger box. In title, you have to write small, just a title. So it's a small box. So that one is a text. And next text one means that is text control, and the next one is your text area. So selection control provides you the option to select multiple options. Not text area, creates a field that allows multiple lines of input. If you are writing large data, आप ज़्यादा data लिख रहे हो तो of course multiple lines में लिखेंगे. इसमें देखिए लर्न करने की जरूरत नहीं है, आपको पता चल गया टेक्स्ट एरिया में लार्जर लिखा जाएगा, ज्यादा लिखा जाएगा. तो ज्यादा जब हम लिखने जाते हैं तो लाइन एंटर करेंगे तो लाइन बाय लाइन वो चीज आएगी, एक लाइन से दूसरी लाइन, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी. तो टेक्स्ट एरिया फील्ड्स आर यूजफुल व्हेन एन एक्सटेंसिव अमाउंट ऑफ इनपुट इज रिक्वायर्ड. जब ज्यादा अमाउंट में इनपुट की जरूरत होती है डिजायर्ड वेब पेज विजिटर को, देन ही यूज टेक्स्ट एरिया कंट्रोल. सो उस समय वो क्रिएट करके दिया होता है और वो यूजफुल होता है उस वेबसाइट विजिटर के लिए. अगर हम अपने में देंगे ही नहीं, फीडबैक फॉर्म दिया छोटा सा बॉक्स बना के, मान लो उसे नहीं पसंद आया हमारी वेबसाइट पर, कुछ फीडबैक देना है, कुछ बड़ा लिखना है, अगर हम छोटा सा बॉक्स देंगे तो लिख पाएगा नहीं, तो हम ज्यादा बड़ा देंगे. सो दैट अगर फीडबैक उसका बड़ा है तो मल्टीपल लाइन्स को लिख सकते हैं. ओके, सबमिट बटन. सबमिट बटन सेंड्स द इंफॉर्मेशन टू द एप्रोप्रिएट लोकेशन फॉर प्रोसेसिंग. सबमिट बटन वो इंफॉर्मेशन सेंड करता है, एक एप्रोप्रिएट लोकेशन चाहिए उसे प्रोसेसिंग करने के लिए उस डेटा को. तो वेब पेज मस्ट इंक्लूड सबमिट बटन. आप सबमिट करोगे तभी तो डेटा वहाँ से जाएगा उस लोकेशन पे, वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके उस लोकेशन पे रखेगा ना, जहाँ से जिसने क्रिएट किया है वेबसाइट वो यूज़र उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर पाए. अगर वो डेटा फीड करने के बाद सबमिट ही नहीं हुआ तो फ़ायदा क्या हुआ, कोई फायदा नहीं हुआ. रीसेट बटन. रीसेट बटन क्लियर्स एनी इनपुट दैट वाज एंटर इन द फॉर्म
resetting the input controls back to the default, and a web page form must also include the reset button. So, reset button clears any input, जो भी आपका डेटा आपने फीड किया है. तो reset, नाम से ही आप जान रहे हो reset क्या है, दोबारा से सेट करना. आप अपने फोन को भी reset कर देते हो, सारा डेटा erase हो जाता है, सब कुछ clear हो जाता है. तो that is also in the same as in form, all the things will be reset and input controls back to the default, जो पहले से था वैसे ही हो जाएगा. आपने कुछ changes किए कैमरे में अपने, अब आपको the reset to default, तो कैमरे की सेटिंग वापस जैसे फ़ोन नया आया था सेट होके उसी फॉर्म में हो जाएगी. तो वेब पेज फॉर्म ऑल्सो इंक्लूड अ रीसेट बटन, वहाँ पे एक रीसेट बटन होना चाहिए कि फॉर्म को हम रीसेट कर सकें. नाउ सेटिंग अप अ फॉर्म, हम कैसे सेट करेंगे फॉर्म. यू मस्ट सेट अप अ फॉर्म बिफोर यू कैन ऐड इंफॉर्मेशन टू द फॉर्म. इंफॉर्मेशन ऐड करने से पहले फॉर्म को हमें क्या करना चाहिए, इसका सेटअप देख लेना चाहिए फॉर्म का, क्या है क्या नहीं है. तो फॉर्म को सेटअप करने के लिए वी नीड टू स्पेसिफाई टू इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एंड दैट इज मेथड एंड एक्शन प्रॉपर्टी ऑफ फॉर्म टैग. फॉर्म टैग की मेथड एंड एक्शन प्रॉपर्टी, ये दोनों चीज़ों के बारे में हमें इंफॉर्मेशन होनी चाहिए. अब ये दो चीज़ है क्या, मेथड प्रॉपर्टी. अब यहां से आपको ध्यान देना है क्योंकि अब हम कोडिंग करेंगे एंड वी विल लर्न हाउ टू क्रिएट फॉर्म. मेथड प्रॉपर्टी टेल्स द फॉर्म हाउ टू ट्रांसफर द डेटा टू द फॉर्म प्रोसेसर. ये बताता है कि कैसे डेटा को ट्रांसफर करना है फॉर्म प्रोसेसर में, जो कि हमारा CGI स्क्रिप्ट है या हमारा ईमेल एड्रेस है. वी कैन असाइन आइदर ऑफ द टू वैल्यूज ऑफ द मेथड प्रॉपर्टी. हम दो वैल्यू मेथड प्रॉपर्टी के आइदर यूज कर सकते हैं, जो है एक गेट, दूसरी है पोस्ट. तो कोई भी एक दोनों में से. सो गेट, इफ द मेथड प्रॉपर्टी ऑफ फॉर्म इज सेट टू गेट, अगर इसको गेट पे सेट किया गया है, तो डेटा इन द फॉर्म इज गिवन टू द फॉर्म प्रोसेसर इन द फॉर्म ऑफ एन एनवायरमेंट वेरिएबल, यानी कि क्वेरी स्ट्रिंग में जाएगा. इफ नो मेथड प्रॉपर्टी इज गिवन इन द फॉर्म टैग, द डिफॉल्ट प्रॉपर्टी इज सेट टू गेट. अगर कोई भी मेथड प्रॉपर्टी नहीं दी गई है फॉर्म में, तो हमारी डिफॉल्ट प्रॉपर्टी अपने आप गेट हो जाएगी. सेट जो सेट होगी वो गेट पर सेट होगी, और उस पर अगर सेट होती तो क्या होता है कि एक इन्वायरमेंट वेरिएबल यानी क्वेरी स्ट्रिंग बनती है. स्ट्रिंग में बहुत सारे वेरिएबल्स होते हैं, आपस में जुड़ के ग्रुप ऑफ वर्ड्स बन जाते हैं, ठीक. और अगर पोस्ट है तो डेटा इन द फॉर्म जो है, फॉर्म में जो डेटा है वो प्रोसेसर को स्टैंडर्ड इनपुट टू द प्रोग्राम होगा. किस तरह से मिलेगा, फॉर्म प्रोसेसर एज ए स्टैंडर्ड इनपुट टू द प्रोग्राम. ओके, तो ये दो चीजें हैं मेथड प्रॉपर्टी के अंदर. अब एक्शन प्रॉपर्टी ऑफ द फॉर्म, ये क्या बताता है हमें कि व्हाट एक्शन द फॉर्म शुड टेक व्हेन द यूजर प्रेसेस द सबमिट बटन. जब यूजर सबमिट बटन को प्रेस करता है तो उसे क्या एक्शन लेना चाहिए, एक्शन प्रॉपर्टी बताती है कि जब फॉर्म में सबमिट बटन प्रेस हो रहा है तो क्या एक्शन लेना चाहिए. उस इंफॉर्मेशन को जहां ले जाना है, जिस लोकेशन पे ले जाना है, वो सारी चीजें. तो एक नोट है, इफ यू लाइक टू रिसीव द ईमेल विदाउट एन अटैचमेंट इन अ टेक्स्ट फॉर्म, बिना अटैचमेंट के अगर आप ईमेल रिसीव करना चाहते हो टेक्स्ट फॉर्म में, तो फॉर्म टैग में आपको टाइप करना पड़ेगा इंक टाइप टेक्स्ट प्लेन. पहला कोड याद कर लीजिए, इंक्रिंक, इंक मतलब इंक्रिप्शन, ENC इंक्रिप्शन टाइप क्या होगा, डेटा इंक्रिप्ट होगा, मींस वो एनकोड.
डेटा एनकोड होगा किसमें, टेक्स्ट प्लेन में, ओके तो ये दो चीजें हमें याद रखनी है, मेथड एंड एक्शन प्रॉपर्टी, जो कि दो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है हमें सेटअप फॉर्म ऐड डेटा ऐड करने के पहले। उसके बाद मेथड में आपके गेट और पोस्ट है, और एक्शन हमें बताएगा कि क्या प्रोसेस होगा सबमिट बटन प्रेस करने के बाद। सो इन द नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट कोडिंग पैटर्न, दैट हाउ वी विल क्रिएट इट, ओके ये चीज़ें हम देखेंगे, और भी इसके आगे की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, लाइक क्रिएटिंग अ टेक्स्ट बॉक्स कैसे क्रिएट करेंगे, उसके बाद पासवर्ड बॉक्स कैसे बनाएंगे, सारी चीज़ें देखेंगे। इसलिए लगेगा इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर, सो डोंट मिस आउट, ओके एंड कंटिन्यू वॉचिंग द वीडियोज़। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।